हाय दोस्तों, ये स्ट्राइगर बाई टीवीएस का। तो इसमें कलच साउंड प्रॉब्लम था, तो हमने देखा खोलकर तो इसका कलच निकल चुका था हाउजिंग से। तो इसको अब हम खोलते हैं दोस्तों। उसके बाद में हम आप सबको दिखाते हैं कि किस वजह से ऐसा हुआ है। तो हम खोल रहे हैं। अभी हमारा खुल रहा है क्लच प्लेट। 10 नंबर बोल्ट खोल रहे हैं। चार बोल्ट रहता है दोस्तों, उसको हम खोल लेंगे। उसके बाद में देखेंगे इसका बोल्ट जो 19 नंबर लगा रहता है वो खुला है कि किस वजह से क्लच प्लेट बाहर निकला हुआ है। तो हम स्प्रिंग को निकाल लेंगे। उसके बाद में हमारा ये पुलर हाउसिंग पुलर है। ये हमारा बोल्ट टाइट था बिल्कुल, यानी कि बोल्ट लूज नहीं था दोस्तों। और ये हम क्लच प्लेट को निकाल लिए हैं। और ये हमारा क्लच प्लेट है। क्लच प्लेट बिल्कुल ठीक था दोस्तों। तो इसका प्रॉब्लम अगले वीडियो में दिखाएंगे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।